सर्दी का मौसम आ रहा है और ठंडी ठंडी हवा, कोहरे के नज़ारे हमें बहुत ज़्यादा खुश तो करते हैं, लेकिन गले की खराश, खांसी, जुखाम ये सब से हमें परेशानी भी होती है। तो ऐसे में हल्दी वाला दूध, काढ़ा, दवाई, शहद ये सब बहुत आराम देता है। लेकिन मुंह का स्वाद बिगड़ने के कारण लोग ये सब लेने से इनकार कर देते हैं। तो आज ऐसी ही मैं एक रेसिपी लेके आई हूँ जो कि सबको पसंद आने वाली है। ये आपकी इम्यूनिटी तो बढ़ाएगा ही और इसका स्वाद आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगने वाला है। तो आइए चलिए बनाना शुरू करते हैं। जिंजर कैंडी ये बहुत ज़्यादा सिंपल है बनाना, तो होप कि आपको ये पसंद आएगा। आप एक बार इसको बना के रख लेंगे तो आपको बाहर से विक्स या कॉफलेट लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। बहुत ज़्यादा सिंपल 2 इंग्रेडिएंट्स इसमें चाहिए, गुड़ और जिंजर। मैं जिंजर पाउडर का यूज़ कर रही हूँ। आप फ्रेश जिंजर को पीस के या ग्रेट करके आप यूज़ कर सकते हैं। मैंने ग्रेट वाली रेसिपी लास्ट ईयर डाली थी, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर करूँगी। तो इसके लिए मैंने जिंजर पाउडर लिया है। आज मैं जिंजर पाउडर से बनाऊँगी और ये है पाम जांगरी। पाम जांगरी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो कढ़ाई में मैं थोड़ा सा डालूँगी घी, और घी जब गर्म हो जाए, घी ऑप्शनल है, घी आप डायरेक्ट आप गुड़ डाल सकते हैं। तो मैं थोड़ा सा डालती हूँ, वो सब में आदत हो गया ना, पहले घी डालो या ऑयल डालो ऐसे वाला, तो मैं थोड़ा सा डाल देती हूँ पहले। नहीं तो आपको घी नहीं चाहिए तो आप कढ़ाई में बस जिंजर पाउडर को ऐसे ही थोड़ा रोस्ट कर सकते हैं 2-3 मिनट के लिए। तो जिंजर को रोस्ट करने के बाद और ध्यान रहे, जिंजर पाउडर को जब आप रोस्ट कर रहे हैं तो गैस बिल्कुल सिम में होनी चाहिए। और अगर आप जिंजर को ग्राइंड करके या ग्रेट करके डाल रहे हैं तो आप उसको अच्छे से भूनना होगा उसको, क्योंकि ये पाउडर है, ड्राई पाउडर है, तो जलने का डर रहता है। तो इसलिए ध्यान रहे कि आप इसको स्लो फ्लेम में करें। तो जब वो अच्छे से भून जाए, 1-2 मिनट ज़्यादा नहीं लगता है, नमी सिर्फ जाना होता है पाउडर से। तो जब ये हो जाए तो उसमें मैं थोड़ा थोड़ा करके गुड़ डालूँगी। तो यहाँ पे मैंने 3 से 4 बड़ा स्पून जिंजर पाउडर लिया था। तो उसके लिए मैंने लिया है आधा किलो गुड़। तो अभी इसको क्या करना है, गुड़ को अच्छे से गलाने के लिए छोड़ना है। तो यहाँ पे बीच बीच में हमें क्या करना है, एक कटोरे में ठंडा पानी लेना है और चेक करना है गुड़ को थोड़ा थोड़ा डाल के कि वो बना है या नहीं बना है। तो जब हम उसमें कटोरे में पानी में गुड़ डालेंगे तो वो नीचे बैठ जाना चाहिए। पहली बात, तैरना नहीं चाहिए, नीचे बैठ जाना चाहिए। और फिर जब थोड़ा ठंडा होने के बाद आप उसको जब निकालेंगे तो आसानी से लड्डू बन जाना चाहिए हाथ में। अगर चिपका है इसका मतलब कि गुड़ नहीं बना है, और अगर वो बॉल बन जा रहा है तो इसका मतलब वो बन चुका है। तो अभी देख सकते हैं आप, बिल्कुल नहीं बना है, ये पूरा ऐसे फैला ही रह रहा है। तो इसका मतलब हमें और पकाना है इसको।
तो इसको ऐसे ही पकाने के लिए और छोड़ देंगे जब तक कि कटोरे में जब हम डालेंगे वो अच्छे से निकल ना जाए और कटोरा क्लीन ना हो जाए, तब तक हमें इसे पकाना है। तो यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा पेशेंस चाहिए होता है और कंटिन्यू हिलाते रहना है ताकि गुड़ जले नहीं। अगर गुड़ जल जाएगा तो फिर टेस्ट अच्छा नहीं आएगा उसका। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है थोड़ा इसमें इलायची पाउडर, क्योंकि मोस्टली अभी ये हो चुका है, थोड़ा और पकना है बस। तो हमने चेक किया था, तो दोबारा और मैं इसे चेक करूँगी। सेम एक कटोरे में ठंडा पानी लेके उस कटोरे में इसको डालेंगे और फिर देखेंगे कि इसका बॉल बनता है या नहीं बनता है। तो ऐसे डाल के इसको ठंडा कर, थोड़ी देर ऐसे ही छोड़ देंगे ठंडा करने को, और फिर हाथ से निकालेंगे कि चेक करेंगे कि वो एकदम से इकट्ठा हो जाता है या फैला ही रहता है। ऐसे करके हम चेक करेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे अभी ये ऐसे इकट्ठा तो हो जा रहा है, लेकिन थोड़ा और करना है, थोड़ा और बाकी है, पूरा अच्छे से नहीं आ रहा है। आप देख सकते हैं थोड़ा और चिपकेगा ये अभी हाथ में, ऐसे आराम से ये चिपक रहा है हाथ में, तो इसका मतलब कि अभी नहीं हुआ है ये। तो और हमें ऐसे ही पकाते रहना है। तब तक के लिए मैं प्लेट में साइड से घी लगाऊंगी और बीच में बटर पेपर रखूँगी। तो प्लेट में कॉर्नर में ऐसे घी लगा देना है। आप बटर पेपर अगर फैला के लगा रहे भी हैं तो आप घी वाले पार्ट को स्किप कर सकते हैं, बट मेरे को ना थोड़ा है आदत कि मैं साइड में थोड़ा घी लगा ही लूँ, रिस्क नहीं लेना है करके मैं लगा देती हूँ। तो इसलिए मैं बीच में बटर पेपर लगाऊंगी और साइड से थोड़ा घी से ग्रीस कर लूँगी। अब हम गुड़ को चेक करेंगे कि ये बिल्कुल रेडी है या नहीं। तो सेम मैंने बाउल में पानी लिया और चेक किया, तो इसका आसानी से ऐसे बॉल बन जाना चाहिए। आप देख सकते हैं हाथों में ये नहीं चिपक रहा है, इसका मतलब ये है कि गुड़ भी बिल्कुल रेडी है। तो बस हमें अब इसको इस प्लेट में डाल देना है और डाल के थोड़ी देर हमें वेट करना है, क्योंकि इसमें अभी लिक्विड है, ये सेट होने में थोड़ा टाइम लग जाता है, 1 घंटा ऐसे लग जाता है। तो आप वेट करिए 1 घंटे का कि तब तक ये पूरा सेट हो जाएगा और थोड़ा ठंडा भी हो जाएगा। इसमें अभी हम सेम साइज़ के स्क्वायर में कट लगा लेंगे, ताकि जब हम इसको अपने हाथों से कैंडी रेडी करें तो सेम साइज़ की कैंडी बने। अभी ये गुड़ और जिंजर का जो पेस्ट है वो अच्छे से ठंडा हो चुका है। तो अभी हमें क्या करना है, जो हमने स्क्वायर लगाए हैं वो एक स्क्वायर निकाल के हमें ना हाथों से ऐसे बॉल बनाते हुए उनको हाथ से थोड़ा प्रेस करना है और अलग अलग फैलाना है, एक के ऊपर नहीं रखना है, क्योंकि हम बॉल बना के जब रखेंगे तो एक समय तक वो थोड़ा फैलेगा।
तो हमें ऐसे फैला के उनको रख देना है। और जब वो अच्छे से ठंडे हो जाएं, ध्यान रखिए आपको इनको अच्छे से ठंडा करना है, बहुत जल्दीबाजी ना मचाएं, नहीं तो ना पूरा मिक्स हो जाएगा एक दूसरे से। तो इसलिए आपको रोल करना है और फिर इसको कोकोनट के इसमें मैंने रोल किया है। आपको चाहिए तो शुगर के पाउडर में, शुगर को आप पाउडर करके उस पाउडर में कोट कर सकते हैं। तो मेरे को शुगर यूज़ नहीं करना था, इसलिए मैंने कोकोनट के इसमें इसको रोल किया है। और इसको ऐसे ही सब बॉल्स को रोल करके मैंने थोड़ा ठंडा होने के लिए रख दिया है। और ठंडा होने के बाद आप देखेंगे कि ये थोड़ा फ्लैट हो जाएगा और उसको फिर और भी पूरा ठंडा सेट होने के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। उसको भी सेट होने में और थोड़ा टाइम लगेगा, 2 से 3 घंटे तक आप ऐसे ही छोड़ दीजिए इसको बना के। और देखिए आपकी अच्छे से जिंजर कैंडी बनके रेडी हो जाएगी। और इसको आप 3 से 4 हफ्ते तक सेव कर सकते हैं। और जब भी आपको कोल्ड हो, जुखाम हो, तो बस आप एक कैंडी खाएं और अपना कोल्ड भगाएं। तो विंटर के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी रेसिपी है, आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा। और कोकोनट वाला पार्ट आप स्किप कर सकते हैं। आप जैसे मैंने बताया कि आपको गोला करके आप थोड़ा सा उसको ऐसे फैला के रखिए। फैला के रखने के बाद आप उसको अच्छे से ठंडा करने के लिए छोड़िए, बहुत अच्छा ठंडा। आप बिल्कुल भी जल्दीबाजी मत करिए इसमें, नहीं तो आपका ये कैंडी पूरा बिखर जाएगा। तो इसलिए आप एक बात का ज़रूर ध्यान रखिए कि जब आप बॉल्स बना के आप फैला रहे हैं तो थोड़ा गैप करके उनको छोड़िए, ताकि वो अच्छे से फ्लैट हो सके। और फिर फ्लैट होने के बाद भी उसको अच्छे से ठंडा करने के लिए छोड़ना है। और कोकोनट वाला पार्ट आप स्किप कर सकते हैं। तो मेरा जिंजर कैंडी बिल्कुल रेडी है। होप कि आपको ये पसंद आया होगा। प्लीज़ जो नए लोग हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ मेरा वीडियो शेयर करिएगा। तो मैं मिलती हूँ आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय एंड थैंक यू सो मच।